ये 24 वोल्ट गाड़ी है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है, इसमें चेक लाइट ब्लिंक कर रही है। वायरिंग चेक किया तो वायरिंग सही था, हमने कंप्यूटर खोल के ऑन टेबल लगा दिया तो इधर भी आप देख सकते हो चेक लाइट ब्लिंक कर रही है। मेरे कैन बॉक्स पे देखोगे जिसे मैंने बनाया है इस पर भी चेक लाइट ब्लिंक कर रही है। और इसे मैंने ऑन टेबल स्कैन किया तो इधर भी ये कोड आ रही है, इससे पावर रिले कंट्रोल सर्किट ओपन हो। ओके, तो इसमें हो क्या रहा है कि रिले को जो है एक्टिव होने के लिए सप्लाई नहीं जा रही है। तो इसके ECM में था प्रॉब्लम और हमने जो है इसे रिपेयर कर दिया। इसका ट्रांजिस्टर जो है ख़राब हो गया था, इसमें प्लस वोल्टेज आता है रिले को एक्टिवेट होने के लिए, तो हमने ट्रांजिस्टर को चेंज कर दिया और अभी दोबारा से ऑन करके स्कैन करेंगे। अभी आप देख सकते हो जो है चेक लाइट जो है नॉर्मल हो गई है, अभी स्टेबल हो गया है। ओके, यहाँ पे भी स्टेबल हो गया है। अभी हम क्या करेंगे, गाड़ी में ECM को फिट करेंगे। ओके, तो गाड़ी में ECM को कर दिया हमने फिट और आप देख सकते हो मीटर में, गाड़ी के मीटर में भी नॉर्मल हो गया। अब इसको हम क्लियर करेंगे। क्लियर करने के बाद आप देख सकते हो नो DTC आ गया है। ओके, सब कुछ नॉर्मल है और अब करेंगे हम गाड़ी को स्टार्ट।